मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट कैसे बनाया जाता है, पार्ट 2। नंबर 1, मूवीज में जो गैस का साउंड इफेक्ट होता है वो ऐसे पाइप को मुंह से फूंक कर बनाया जाता है। नंबर 2, वीडियो में जो आग जलाने का साउंड इफेक्ट होता है वो ऐसे बनाया जाता है। नंबर 3 से पहले, हे मेरे प्रभु, जिसने मेरे वीडियो देख रहा है उनके माता पिता की उम्र को बढ़ा देना, मगर उसके लिए आपको करना ये पड़ेगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना पड़ेगा। नंबर 3, वीडियो में जो एयरप्लेन उड़ने वाला साउंड इफेक्ट होता है वो असली में टायर को घुमाकर कागज का टुकड़ा तो उसमें अटकाकर बनाया जाता है।